हेलो स्टूडेंट, मैं सर प्रोफेसर अंजलि पटेल फ्रॉम ब्रॉफल बीबीए कॉलेज, टीचिंग योर सब्जेक्ट अ प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इन योर फर्स्ट ईयर बीबीए इन योर सेमेस्टर वन. टुडे वी आर मूविंग टुवर्ड्स द अनदर कॉन्सेप्ट दैट इज डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी इन यूनिट नंबर 3. इन योर ऑनलाइन सेक्शन वी हैव बीन कवर्ड अबाउट द डिपार्टमेंटेशन मैथड्स. नाउ वी विल लर्न अबाउट द डेलीगेशन ऑफ एन अथॉरिटी. Now, first of all, understanding the concept of delegation, we need to have a general meaning of what is meant by delegate. Now, you know very well, what is meant by delegate? Delegate is nothing but किसी को कुछ हम grant कर रहे हैं, किसी को हम confer कर रहे हैं, that is a delegate. Delegation का मतलब ये होता है कि जब भी आप किसी अपनी खुद की authority किसी को grant कर रहे हैं, मतलब you are granting your authority from one manager or organization unit to another in order to achieve a particular assignment or a work or a task, that is nothing but a delegation. Delegation का मतलब क्या होता है कि whenever you are granting your authority from one manager or organization unit to another person or another manager or another organization unit in order to achieve your particular tax, particular goal, particular target, that is nothing but a delegation. तो general way में ये delegation of authority का मतलब हमने पहले भी समझा था, जब भी manager को लग रहा है कि he is overburdened with his duty जो उसको दिया है and जो duty उसको assign किया है वो उसकी कैपेसिटी के बिहाइंड है, उस टाइम वो क्या कर सकता है कि उस टाइम वो ऐसे सिचुएशन में होगा जब भी मैनेजर ओवरबर्डन होगा अपनी ड्यूटी से, अपनी कैपेसिटी के बिहाइंड उसको ड्यूटी असाइन किया गया होगा, देन एट दैट पर्टिकुलर सिचुएशन ही कैन असाइन का तो ही शुड असाइन सम ऑफ हिज वर्क टू सम अदर पर्सन. That is known as delegation of an authority. पहले concept में हमने यही समझा था कि जब भी आपको लग रहा है आप organization में as employee काम कर रहे हैं और आपको behind your capacity आपको task दिया गया है और उस time उस situation में उस circumstances में आप क्या कर सकते हो, जब भी आपको overburden task लगेगा तो you can assign some of your work to other person. That is nothing but delegation of an authority. Now, how this delegation of authority work? So we will focus on the process of delegation. But before that, let us see the simple definition as per the F.G. Mora. What is mean by delegation? Delegation of an authority is nothing, or delegation is nothing but assign work to other and giving them authority to do it is nothing but delegation of authority. Delegation का मतलब क्या होता है कि we are assigning the work to other and उसके साथ हम authority भी दे रहे कि you need to do it. That is a delegation of an authority. Now let us focus on the process of delegation. Now, delegation process consists of the 4 steps. The first one is determination of result expected. Second step is assignment of duties. Third step is granting of authority. And fourth step is creation of obligation. We will see each step in detail and have an explanation of each and every step which is included in the process of delegation. Now, you should know very well. That process of delegation का question का मतलब यही है कि जब भी मुझे किसी और को अपना work delegate करना है तो उस time आप कौन से way में, कौन से step के through आप यहाँ पे delegate कर सकते हो. तो first one determination of a result expected. Authority जब delegate करते हो to a position, जब आप उससे result expected करते उस position से authority should be delegated to a position according to result expected from that person. मैं जब भी आपको यहाँ पे authority delegate कर रही हूँ तो उस position वाले बंदे को मुझे authority delegate करना है जिससे मुझे result expected है, जो मुझे result achieve करके दे सकता है. तो it is very important that जब भी आप authority delegate करते to a manager, आपको ये ensure करना है, you need to ensure that he is given adequate ability to achieve the result expected. जो आप result चाहते हो वो result achieve करने में उसके पास adequate knowledge है,
आप एडुकेट एबिलिटी है कि जिससे वो रिजल्ट जो है एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो है वो अचीव कर रहा है. तो डिटर्मिनाइजेशन ऑफ रिजल्ट एक्सपेक्टेड हमें क्या इम्प्लाई कर रहा है, हमें ये इम्प्लाई कर रहा है कि रिजल्ट जो एक्सपेक्टेड होता है फ्रॉम ईच पोजिशन नीड टू बी आइडेंटिफाई वेरी प्रॉपरली एट द इनिशियल स्टेज वेन एवर यू वॉन्ट टू डेलीगेट योर ऑथोरिटी वेन एवर यू वॉन्ट टू डेलीगेट सम वर्क. तो अगेन हैव एन एक्सप्लेनेशन. डिटर्मिनेशन ऑफ रिजल्ट एक्सपेक्टेड क्या होता है कि जब ऑथोरिटी हम डेलीगेट करते हैं टू अ पोजिशन, ऑथोरिटी शुड बी डेलीगेटेड टू अ पोजिशन हैज पर द रिजल्ट एक्सपेक्टेड फ्रॉम दैट पोजिशन. तो उस बेस में हम देखें तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डेट जब भी हम ऑथोरिटी डेलीगेट करते हैं मैनेजर को, वी शुड बी वेरी मच एनश्योर और वी मैनेजर शुड हैव एन एडिक्वेट एबिलिटी टू अचीव द रिजल्ट एक्सपेक्टेड. जो रिजल्ट मुझे चाहिए वो अचीव करके उसके पास वो एडिक्वेट एबिलिटी है जैसे वो एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो है वो मुझे अचीव करके देगा. तो डिटर्मिनेशन ऑफ रिजल्ट एक्सपेक्टेड हमें क्या समझा रहा है, इट इम्प्लाई दैट रिजल्ट एक्सपेक्टेड फ्रॉम ईच पोजिशन हैव बीन आइडेंटिफाई प्रॉपरली. द सेकेंड स्टेप दैट इज असाइनमेंट ऑफ ड्यूटी. नाउ यू नो वेरी वेल दैट इन सेकेंड स्टेप वी आर असाइनिंग द ड्यूटीज टू द सबऑर्डिनेट. ड्यूटी यहाँ पे दो वे में आप डिस्क्राइब कर सकते हो. You can describe in terms of an activity and you can describe the duty in terms of result. ठीक है. Second step में is nothing but an assignment of duty to the subordinate. Duty को describe करना है तो two way में हम describe कर सकते हो. पहला one है in terms of an activity and second one जो है in terms of result. जैसे कि in terms of activity में एक example के थ्रू आपको समझाओ तो क्या होगा. जब भी सेलिंग एक्टिविटी टू सेल्समैन, ठीक है, वी हैव गिवन एक्टिविटी के सेलिंग एक्टिविटी टू सेल्समैन, मतलब हमने सेल्समैन को एक एक्टिविटी दी है कि उसको गुड सोल्ड करना है. हैज पर दिस व्यू हम ये बोल सकते हैं कि डेलीगेशन इन्वॉल्व असाइनमेंट ऑफ दिस एक्टिविटी बाय अ मैनेजर टू अ सबऑर्डिनेट. सेकेंड में हमने क्या देखा था, ड्यूटी कैन बी डिस्क्राइब इन टर्म्स ऑफ रिजल्ट. जब जो पहला वाला हमने एग्जाम्पल दिया है उसी के हमको फोकस करें तो ड्यूटी कैन बी डिस्क्राइब इन टर्म्स ऑफ रिजल्ट, मतलब यू आर एक्सपेक्टेड फ्रॉम द परफॉर्मेंस ऑफ एन एक्टिविटी कि जो एक्टिविटी वो परफॉर्म करने वाला है, जो असाइनमेंट उसको दिया है टू परफॉर्म दैट एक्टिविटी, उससे कुछ रिजल्ट अचीव होना चाहिए. तो पहले में हमने क्या देखा, सेलिंग एक्टिविटी टू सेल्समैन. अभी हमें ये डिटरमाइन करना, ये ड्यूटी देना है कि हाउ मच सेल इज टू बी अचीव बाई द सेल्समैन, ये सेल्समैन से कितना सेल अचीव कर सकते हैं. तो असाइनमेंट ड्यूटी इन टर्म्स ऑफ रिजल्ट expected work better because it provides certain criteria on which your performance can be judged. That is assignment of duty. The third one is granting of authority. Third step can involve कर रहे granting of permission to take action like you need to make commencement. ठीक है, आपको comment करना होगा. You need to have a use of resources and other action which is necessary to assign the work done. Granting of authority मतलब क्या, आपका third step में आपको permission देनी चाहिए कि certain action वो initiative कर सकता है, certain action वो ले सकता है. जब आपको responsibility दी है sale increase करने के लिए तो you should have authority. आपको ये भी यहाँ पे interested करना है कि आपको ये भी ऑथोरिटी देनी चाहिए कि जितने सेल्समैन आपको अपॉइंट करना है. सपोज मुझे बोला गया है, इफ अ मैनेजर हैज टोल्ड मी एंड हैव गिवन रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रमोटिंग अ सेल्स, मुझे मेरे मैनेजर ने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि सेल्स को प्रमोट करना, तो उस टाइम आपको ये भी ऑथोरिटी, तब मेरे मैनेजर को ये भी ऑथोरिटी देनी चाहिए कि जितने सेल्समैन उसको अपॉइंट करना है वो अपॉइंट कर सकता है, जैसे वे में उसको पब्लिसिटी कैंपेन अंडरटेक करना है वो कर सकता है. सो दैट सबऑर्डिनेट कैन परफॉर्म दैट जॉब इफेक्टिवली और उस बेस में सबऑर्डिनेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी अच्छे तरीके से करे. तो ऑथोरिटी should be given to them but it should be changed properly at a specified time. द लास्ट वन इज क्या है, दैट इज क्रिएशन ऑफ एन ऑब्लिगेशन. लास्ट स्टेप क्या है, आपके डेलीगेशन ऑफ एन ऑथोरिटी प्रोसेस में यूज टू क्रिएट एन ऑब्लिगेशन टू परफॉर्म, दैट इज नोन एज अकाउंटेबिलिटी. मतलब क्या होगा कि जैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ऑथोरिटी हमने असाइन किया, मैनेजर को ये देखना है कि वेदर सबॉर्डिनेट अपने जो काम असाइन किया है वो अच्छे से कर रहे हैं, जैसे हमने एक्सपेक्टेड किया है वैसे वो कर रहे हैं. तो यहाँ पे क्राइटेरिया होना चाहिए कि कैसे उसकी परफॉर्मेंस की एफिशंसी को
हम जज करेंगे। यहाँ पे सबोर्डिनेट का परफॉर्मेंस कैसे जज होगा, का तो सबोर्डिनेट को कभी कभी रिपोर्ट सबमिट करना होगा, उससे भी परफॉर्मेंस चेक करना होगा। तो यहाँ पे क्राइटेरिया टू जज द एफिशिएंसी ऑफ द परफॉर्मेंस ऑफ द सबोर्डिनेट नीड टू बी रिक्वायर, वो क्राइटेरिया आप डिसाइड करोगे। तो यहाँ पे सबोर्डिनेट को जब वर्क असाइन करते हैं तब रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आपको दे आर हैविंग अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डू दैट वर्क, उसके साथ यू शुड बी अ रिस्पॉन्सिबल अकाउंटेबल फॉर दैट, दैट इज क्रिएशन ऑफ एन ऑब्लिगेशन। सो दैट इज अ प्रोसेस ऑफ डेलीगेशन। प्रोसेस ऑफ डेलीगेशन में हमने क्या समझा, डिटर्मिनेशन ऑफ रिजल्ट एक्सपेक्टेड, मतलब पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि जो भी आप काम करने वाले हो, मतलब डिटर्मिनेशन ऑफ रिजल्ट एक्सपेक्टेड हमें क्या बोल रहा है कि जो भी रिजल्ट एक्सपेक्टेड होते हैं फ्रॉम ईच पोजिशन नीड टू बी आइडेंटिफाई प्रॉपरली असाइनमेंट ऑफ ड्यूटी इन टर्म्स ऑफ टू वे। कौन सा टू वे, आपका फर्स्ट वन है एक्टिविटी के बेस में एंड सेकेंड है रिजल्ट बेस। रिजल्ट वाला जो है वो ज़्यादा आपका बेटर परफॉर्मेंस देगा, बिकॉज एक्टिविटी में मैंने आपको एक्टिविटी दे दी एज अ सेल्समैन, आपको एक्टिविटी दी है कि आपको सेलिंग करना है, बट रिजल्ट के बेस में हम यहाँ पे आपको ड्यूटी देंगे उस टाइम आपको सेल कितना अचीव हो सकता है फ्रॉम दैट सेल्समैन, उसके बेस में हम आपको ड्यूटी देंगे। तो दैट विल बी अ बेटर देन योर एक्टिविटी बेस क्राइटेरिया। ग्रांटिंग ऑफ अथॉरिटी मतलब आप यहाँ पे सर्टेन परमिशन दोगे कि जैसे वो एक्शन ले सकता है, जैसे कि आपको मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि सेल का प्रमोशन बढ़ाना है, तो उस टाइम आप जितना भी सेल्स प्रमोटिंग होना चाहिए, मतलब सेल्स बनना चाहिए, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सेल्स बनना चाहिए, तो उस टाइम आपको ये भी अथॉरिटी देनी चाहिए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देना कि सेल्स बढ़ाना है। तो मैंने आपको अथॉरिटी भी दी है कि जितने सेल्समैन आपको अपॉइंट करना है वो अपॉइंट कर सकते हैं, जितने पब्लिसिटी कैंपेन अंडरटेक करना है वो आप कर सकते हो। दैट इज ग्रांटिंग एन अथॉरिटी। एंड क्रिएशन ऑफ ऑब्लिगेशन मतलब क्या, जब हम सबोर्डिनेट को असाइन कर रहे हैं इस वर्क टू अ पर्सन अंडर हिम, द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दैट वर्क लाई ऑन हिम ओनली। मैंने आपको धो दिया है आपको काम करने के लिए, पर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे अंदर ही रहेंगे एंड himself will be accountable for it. That is creation of an obligation. Just go through the video and learn process of delegation with its definition and concept. Thank you students for listening. Just refer the video section for understanding the topic, that is delegation of authority.